अच्छा, जनरली ना वॉइस ओवर टाइप ना लोगों को अगर कफ एंड कोल्ड होता है तो वो अपनी वॉइस को इग्नोर करने के लिए बोलते हैं, बट मैं बोलूँगी प्लीज़ मेरी वॉइस नोटिस करिए। बिकॉज यही तो रीज़न है जिसकी वजह से मैं अपना ये जादुई नुस्खा खुद के लिए बना रही हूँ और आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। सर्दियों में ना कफ एंड कोल्ड होना बहुत नॉर्मल है और बार बार मेडिसिन लेना कोई नहीं चाहता। आप एक बार इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें रिपीट में बनाने के लिए। इसका बेनिफिट आपको खुद एग्री करवा लेगा। और हाँ, गैस बंद करने के बाद जो इंग्रेडिएंट्स मैं ऐड करी हूँ ना वो ज़रूर ऐड करना। उससे इसका टेस्ट काढ़े जैसा बिल्कुल नहीं आएगा, इतना अच्छा टेस्ट करेगा ना, बड़े तो क्या बच्चे भी खुशी खुशी पीने वाले हैं।